कांगो के घने जंगलों में एक ऐसा दलदल है जो बरसात में भर जाता है और गर्मियों में सूख जाता है। लेकिन गांव वालों के लिए ये एक संकेत होता है कि अब मछली पकड़ने का समय आ गया है। लोग बाल्टी, चाकू या खाली हाथ लेकर आते हैं और मिलकर दलदल को सुखाने लगते हैं। जैसे जैसे पानी कम होता है, मछलियाँ दिखने लगती हैं और लोग उन्हें पकड़ते हैं। बाद में सभी मछलियाँ बराबर बांटी जाती हैं, लेकिन सिर्फ उन्हीं लोगों में जिन्होंने इस काम में मदद की होती है। ये परंपरा सिर्फ खाने की नहीं, बल्कि एकता और प्रकृति के प्रति आभार जताने